तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमारी जो फनी वीडियो होती है उसके लिए फनी साउंड इफेक्ट एवं फनी मीम्स वीडियो जो हमारी वीडियो के लास्ट के लिए बेहद ज़रूरी होती है वो हमें कहाँ से डाउनलोड करनी है। आज मैं आपको ये बताऊंगा कि आप कॉपीराइट फ्री फनी मीम्स वीडियो एवं फनी साउंड इफेक्ट कैसे डाउनलोड कर सकते हो वो बिना किसी झंझट के। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब कर लो प्लीज़। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगा कि फनी साउंड इफेक्ट जो है वो कहाँ से और कैसे डाउनलोड करने हैं। उसके लिए सिंपली हम अपने क्रोम पर चले जाएंगे। क्रोम पर जाने के बाद होम पर चले जाएंगे और यहाँ पर सर्च करेंगे myinstance.com। यहाँ पर आपको जो पहली वाली वेबसाइट देखने को मिल रही होगी माई इंस्टेंस, यहाँ पर सिंपली हम उस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हमारे सामने जो बटन वाला ऑप्शन खुल रहा है सिंपली हम उस पर क्लिक करेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कई सारे बटन्स जो हैं देखने को मिल रहे हैं। आप सिंपली उन्हें चलाकर भी देख सकते हैं। जैसे मैं अपना कोई भी एक चलाकर देख लेता हूँ। जो फनी साउंड इफेक्ट हो इस तरह के फनी इन्हें डाउनलोड करने के लिए आपको कुछ नहीं करना होगा। सिंपली जो साउंड इफेक्ट आपको हम उस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर उसकी जो लिंक है सिंपली हम उस पर क्लिक करेंगे और थोड़ा नीचे करने के बाद यहाँ पर आपको डाउनलोड MP3 का ऑप्शन जो है देखने को मिलेगा। यहाँ पर से सिंपली हम इसे डाउनलोड कर लेंगे। यहाँ पर से डाउनलोड करने के बाद अगर फिर भी आपके मोबाइल में डाउनलोड नहीं होता है तो मैं आपको वो और अच्छा बता देता हूँ। वैसे तो हो ही जाएगा, उसमें बताना क्या है या फिर आप यहाँ से जो शेयर वाला ऑप्शन है सिंपली यहाँ से इसे क्लिक करके एक किसी भी एडिट सॉफ्टवेयर में इसे आप सेव कर सकते हो। जैसे एक VN में कर लो या काइनमास्टर में कर लो, कोई भी एडिटर ऐप्स में जाएंगे और वहाँ से इसे सेव कर लेंगे। इस तरह आपने सीखा कि फनी साउंड इफेक्ट कैसे जो है हमें डाउनलोड करने हैं। आप बहुत सारे जो है साउंड इफेक्ट इसमें जो हमें वीडियो कॉमेडी वीडियो के लिए ज़रूरत पड़ती है वह हमें मिल जाएंगे। इसमें बहुत सारे साउंड इफेक्ट हैं, अनलिमिटेड, आप जितने भी देख सको उतने सुन सको। कई प्रकार के हैं, आप सुन सकते हो। सुनकर आप उन्हें डाउनलोड भी कर सकते हो। इस तरह सीखा आपने कि फनी साउंड इफेक्ट कैसे डाउनलोड करते हैं।